हेलो फ्रेंड, वेलकम टू स्काई मैक ब्लॉग। तो आज हमारे सामने खड़ी है रॉयल इनफील्ड का रॉयल हंटर 350 और इधर सामने खड़ी है आपका टीवीएस अपाची RTR 160 4V स्पेशल एडिशन। तो दोनों का हम एग्जॉस्ट साउंड सुनाने वाले हैं। देखिए किसका साउंड में कितना पावर है। तो जाहिर सी बात है, आपको पता ही होगा, ये टेस्ट करने का कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि रॉयल इनफील्ड है तो बेसिकली ये साउंड के लिए ही बेची जाती है। तो एक एक करके आपको साउंड का सुनाते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे अपाची का, क्योंकि आपको ही पता होगा कि अपाची का मतलब थोड़ा सा अलग है साउंड के हिसाब से। सबसे पहले हम चेक करते हैं अपना टीवीएस अपाची का साउंड एग्जॉस्ट कैसा है। तो जैसे स्टार्ट नॉर्मल में आप साउंड देखोगे तो आपका ऐसा आएगा। आपने इसका साउंड सुन लिया। अब हमारी नेक्स्ट बारी है अपना रॉयल इनफील्ड का हंटर 350 शिकारी 350 का। देखते हैं क्या एग्जॉस्ट साउंड है। लाजवाब। देख पा रहे होंगे रॉयल इनफील्ड है तो जाहिर सी बात है इसका तुलना करने का कोई मतलब नहीं था, लेकिन फिर भी बाइक साथ में खी थी तो हमने सोचा चलो वीडियो बना लेते हैं।